Dear students, assalamu alaikum. Today we are going to do past indefinite tense, active voice. Some examples are given over here. Wo school gaya, he went to school. Tumne sawal hal kiya, you solved a question. I bought a camera, maine ek camera khareeda. Humne darya paar kiya, we crossed the river. Unhone car ko roka, they stopped the car. So as is clear from the examples that all the actions mentioned in these sentences took place sometimes in the past. But it is not clear whether they took place in the distant past or in the near past, and that is why it is called indefinite. Indefinite means that is not clear. It means we don't know when the action happened. That is why the name of the tense is indefinite, past indefinite. The action happened in the past, but not clear when it happened. That is why the name of the tense is past indefinite. In the other words, we are not definite of the exact time when the action actually took place. In short, this tense can be used for any action, whether relating to long past or near past. For translating such sentences, we use only the second form of the verb. So examples are here. Hum gaadi mein sawar hue, we boarded the train. Unhone humko tohfa diya, they gave us a gift. Hamid ne inaam hasil kiya, Hamid won a prize. Logon ne chor pakda, people caught the thief. कुत्ते ने खरगोश का ताकुब किया द डॉग चेस द रैबिट मैंने खत डाक में डाला आई पोस्टेड द लेटर तुमने मुझे चाय पे बुलाया यू इनवाइटेड मी टू टी हमारी टीम ने मैच जीता व टीम वॉन द मैच लड़कों ने शोर मचाया द बॉयज मेड अ नॉइस मजीद ने खूबसूरत तस्वीर बनाई मजीद मेड अ ब्यूटिफुल पिक्चर दादी अम्मा ने हमें अजीब कहानी सुनाई द ग्रैंड मदर टोल्ड अस अ स्ट्रेंज स्टोरी तलबा ने सबक सुनाया द स्टूडेंट्स टोल्ड द लेसन उस्ताद ने सबक अच्छी तरह पढ़ाया द टीचर टॉट द लेसन वेल वो जान बचाने के लिए भाग खड़ा हुआ ही रैन फॉर हिज लाइफ उसने अपनी किताब देने से इनकार कर दिया ही रिफ्यूज टू गिव हिज बुक ऑल दीज एग्जाम्पल्स आर गिवन ओवर हियर नाउ वी कम टू द एक्सरसाइज सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव टू यूज द सब्जेक्ट एंड देन द सेकेंड फॉर्म ऑफ वर्ब एंड देन ऑब्वियसली द ऑब्जेक्ट बिकॉज वी आर डूइंग द अफर्मेटिव सेंटेंसेस सो आफ्टर दैट वी विल डू द नेगेटिव एंड इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस So simply you have to use the second form of verb. Logon ne baag mein jalsa kiya. The people held meeting in the garden. Next is mazdooron ne jaloos nikala. The laborers took out procession. Tulba ne nare lagaye. The students raised slogans. Clerkon ne hartal ki. The clerks went on strike. Unhone humne aapka intezar kiya. We waited for you. उन्होंने हमारे मशवरे पर अमल किया दे एक्टेड अपॉन अवर एडवाइस मुझे आपका खत मिल गया आई रिसीव्ड योर लेटर उस्ताद ने तालिब इल्म को सजा दी द टीचर पनिश्ड द स्टूडेंट हेडमास्टर ने शरारती लड़के को जुर्माना किया द हेडमास्टर फाइंड द नोटी बॉय मजदूरों ने हड़ताल खोल दी द लेबरर्स कॉल्ड ऑफ द स्ट्राइक नेक औरत ने यतीम बच्चे की परवरिश की द नोबल विमेन ब्रॉट अप द ऑर्फन आपने मेरे भाई की देखभाल की यू लुकड आफ्टर माई ब्रदर माई यस यू लुकड आफ्टर माई ब्रदर नेक्स्ट इज डॉक्टर ने मरीज का ऑपरेशन किया द डॉक्टर ऑपरेटेड अपॉन द पेशेंट मुसाफिरों ने जंगल में आग लगाई द ट्रेवलर सेट द फॉरेस्ट ऑन फायर सो दिस वॉज ऑल अबाउट एक्सरसाइज वन इंपॉर्टेंट वर्ड्स आर ऑल्सो गिवन ओवर हियर इन योर बुक नाउ द नेगेटिव एंड इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस नाउ द प्रॉब्लम इज दैट इन केस ऑफ नेगेटिव एंड इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस वी यूज डिड And after did, we always use the first form of verb. So we have to keep in mind that the sentence that is in past tense, if it is affirmative, then we will use the second form of verb. And if it is in negative or interrogative, then it will be, then we will use did. And obviously after did, we always use the first form of verb. And this is a very common mistake that is usually committed by the students. Now look at the examples. Usne walidain ka hukam na mana, he did not obey his parents. As did, that is here, that is why we have used obey. Unhone hamari madad na ki, they did not help us. Tumne apna vada pura na kiya, you did not fulfill your promise. Logon ne is kanun ke khilaf ehtijaj na kiya, people did not protest against this law. Police ne chor ko giraftar na kiya, the people did not arrest the thief. Police ne hujum ko muntashir na kiya, the police did not disperse the crowd. Woh saza se na bacha, he did not escape punishment. तुमने मेरी एक ना सुनी यू डिड नॉट लिसन टू मी उन्होंने मुझे एक तरफ ना धकेला यू दे डिड नॉट पुश मी ए साइट हमने उसकी परवाह ना की वी डिड नॉट केयर फॉर हिम
प्रिंसिपल ने इनामात तकसीम ना किए. द प्रिंसिपल डिड नॉट गिव अवे द प्राइजेस. मैंने उसका मजाक ना उड़ाया. आई डिड नॉट मेक फन ऑफ हिम. फौज ने किले पर कब्जा ना किया. द आर्मी डिड नॉट कैप्चर द फोर्ट. पहलवान ने अपने हरीफ को ना पिछाड़ा. द रेसलर डिड नॉट नॉक आउट हिज ओपनर ओपोनेंट. उसने झूठ ना बोला. शी डिड नॉट टेल अ लाई. एंड तुमने किससे मशवरा किया. हुम डिड यू कंसल्ट. उसने तुम्हारी बेइज्जती क्यों की. वाई डिड ही इंसल्ट यू. शेर गाय उठाकर कब ले गया. एज इट इज कब दैट इज वाई इट विल बी वेन डिड द लॉइन कैरी अवे द काउ. नाउ वी कम टू द नेक्स्ट दैट इज ऑब्वियसली द एक्सरसाइज दैट इज देयर. एंड नाउ वी कम टू द एक्सरसाइज. उसने तुम्हारी तल्ख बातों का बुरा ना माना. ही डिड नॉट माइंड योर बिटर वर्ड्स और बिटर टॉक यू कैन ऑल्सो यूज. उन्होंने अपने दोस्त का साथ ना दिया. दे डिड नॉट स्टैंड बाई देयर फ्रेंड. क्या तुम्हारे भाई ने तुम्हारा हाथ बटाया. डिड योर ब्रदर लैंड यू अ हैंड. आपने पागल कुत्ता कहाँ देखा. वेयर डिड यू सी द मैड डॉग. एंड मजीद ने अपने छोटे भाई की परवरिश ना की. मजीद डिड नॉट ब्रिंग हिज यंगर ब्रदर अप. और मजीद डिड नॉट ब्रिंग अप हिज यंगर ब्रदर. नेक्स्ट इज मजदूर ने इतना बोझ कैसे उठाया. हाउ डिड द लेबर कैरी सो मच लोड. डॉक्टर ने टीका किसको लगाया. हुम डिड द डॉक्टर इंजेक्ट. वो कराची कब पहुंचे. वेन डिड द रीच कराची. क्या तुम घर खैरियत से पहुंचे. डिड यू रीच योर होम सेफ एंड साउंड. हमने तमाम तारीखी मकामात की सैर ना की. वी डिड नॉट विजिट ऑल द हिस्टोरिकल बिल्डिंग्स और ऑल द हिस्टोरिकल प्लेसेस. बोथ यू कैन यूज़. हवाई जहाज ने 8:15 परवाज शुरू की. द एरोप्लेन स्टार्टेड फ्लाइंग एट 8:15. मेरा खत किसने पढ़ा. हु रेड माई लेटर. मेरे भाई ने मुझे रेलवे स्टेशन पर खुदा हाफिज ना कहा. माई ब्रदर डिड नॉट से मी गुड बाय एट रेलवे स्टेशन. मोची ने अपना जूता मुरम्मत क्यों ना किया. Why did the cobbler not repair my shoe? Darwaza kisne khatkhataya? Who knocked at the door? So this is all about the interrogative and the negative sentences. Now come to the next exercise. Unhone hamari daawat kabool na ki. They did not accept our invitation. And next is, kya tumhare doston ne tumhari kamyabi par mubarakbad di? Did your friends congratulate you on your success? कमरे में झाड़ू किसने दिया. Who swept the room? उन्होंने तुम्हारा इस्तकबाल कैसे किया. How did they greet you? क्या तुम्हारे दोस्तों ने ये खेल पसंद किया. Did your friends like this play? उसने अपनी तमाम जायदाद फरोख्त ना की. He did not sell whole of his property. बावची ने चावल किस तरह पकाए. हाउ डिड द कुक प्रिपेयर राइस. मैंने अपने वालिद को हवाई डाक से खत ना भेजा. आई डिड नॉट राइट लेटर टू माई फादर बाई एयर मेल. क्या ऑफिसर ने अपने चपरासी को तब्दील ना किया. डिड द ऑफिसर नॉट ट्रांसफर हिज पियन. मजीद ने दोनों हाथों से दौलत क्यों उड़ाई. वाई डिड मजीद बर्न द कैंडल एट बोथ एंड्स. क्या मजिस्ट्रेट ने उसे रंगे हाथों पकड़ लिया. डिड द मजिस्ट्रेट कॉल Catch him red-handed. Did the magistrate catch him red-handed? हवाई जहाज अड्डे पर कब उतरा. When did the aeroplane landed? और when did the aeroplane land on the airport? क्या तुमने परवाज से लुत्फ उठाया. Did you enjoy the flight? मालगाड़ी मुसाफिर गाड़ी से कहाँ टकराई. Where did the goods train collide with passenger train? तुमने मुझे फैसले से आगाह ना किया. यू डिड नॉट इन्फॉर्म मी ऑफ द डिसीशन. सो दिस वॉज ऑल अबाउट प्रेजेंट इन सॉरी पास्ट इन डेफिनेट टेंस. इम्पॉर्टेंट वर्ड्स आर ऑल्सो गिवन ओवर हियर. नाउ यू कैन डू द प्रैक्टिस फ्रॉम एनी बुक. दिस वॉज द बेसिक ऑफ ट्रांसलेशन ऑफ पास्ट इन डेफिनेट टेंस. थैंक यू वेरी मच.